माया चिड़िया अपने जंगल में बहुत सुखी जीवन व्यतीत कर रही थी। उसके जंगल में सारे जानवर खुशी से जीवन गुजार रहे थे। एक दिन अचानक माया के पड़ोस में घर टूटा हुआ मिलता है। उसके पड़ोसी के घर में चोरी हो गई होती है। माया की पड़ोसी बहुत परेशान होती है। उसके घर से बहुत सारे सामान की चोरी हो गई होती है। मेरा घर टूट गया है, अब मैं कहाँ रहूँगी? किसी ने मेरे घर को तोड़ दिया। घबराओ मत चुनचुन, हम सब तुम्हारे साथ हैं। लेकिन ये सब हुआ कब और कैसे, इन सब के बारे में कुछ पता है तुम्हें? मैं खाने की तलाश में गई थी और जब मैं घर आई तो मुझे मेरा घर टूटा हुआ मिला और सारे सामान भी गायब दिखे। कोई नहीं चुनचुन, ये सब एक हादसा था जो हो गया। हम सब मिलकर तुम्हारा ख्याल रखेंगे और तुम्हारा घर भी बनाएंगे। लेकिन हमें पता लगाना है कि ये सब किसने किया है और वो कौन है। शुक्रिया तुम सबका और माया तुम्हारा भी, जो तुम सब मेरे साथ हो। सुनो दोस्तों, हम सबको मिलकर ये पता लगाना है कि ये सब किसने किया है, क्योंकि आज मुसीबत चुनचुन पर आई है। क्या पता कल ये मुसीबत हम सब पर आए, इसीलिए हम सबको साथ मिलकर उस चोर का पता लगाना है। माया की ये बात सुनते ही सारे जानवर उस चोर को ढूंढने में लग जाते हैं। भालू अलग ढूंढने लगता है, लोमड़ी अलग ढूंढने लगती है, हाथी अलग ढूंढने लगता है। चुनचुन की पड़ोसी लूसी देखती है कि चुनचुन के घर का सामान उसके पड़ोस के घर में है, तो फौरन से लूसी ये बात जाके माया को बताती है। लूसी, हमारे पास ये सबूत नहीं है कि हमने उसे चोरी करते देखा है। अगर हम उसे कहेंगे तो वो नहीं मानेगी, वो झूठ बोलेगी। इसीलिए हमें उसे साबित करने के लिए कुछ करना पड़ेगा। हम उसके साथ एक खेल खेलेंगे, बस तुम्हें मेरा साथ देना होगा। माया और लूसी उसके पास जाती है और वही करती है जैसा माया ने कहा था। एक बात पता है लूसी, चुनचुन कह रही थी कि उसके घर जिसने भी चोरी की है वो तो माला माल हो गया होगा, क्योंकि चुनचुन के घर सारे रकम और हजारों के जेवरात चोरी हुए हैं। तब तो चोर सच में माला माल हो गया होगा। ये सुनते ही लूसी की पड़ोसी फौरन लूसी के पास आ जाती है और कहने लगती है, चुनचुन ने झूठ कही होगी, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि चुनचुन के पास इतना सारा रकम होगा और जेवरात तो बिल्कुल नहीं होगा। तुम कैसे इतना यकीन के साथ कह सकती हो कि चुनचुन के घर में क्या है और क्या नहीं है? अरे नहीं, वो मैंने तो बस यूं ही कहा। अब तुम्हारी चोरी पकड़ी गई, क्योंकि चुनचुन हमारी पड़ोसी है और हमें कुछ नहीं पता कि उसके घर में क्या है, तो इसका मतलब है चोरी तुमने ही की है। ये पहली गलती है, इसलिए मैं तुम्हें सजा नहीं दिलवाऊंगी। आगे से ऐसा करने की सोचना भी मत, नहीं तो जंगल में रहने के लायक नहीं रहोगी तुम। इतना कहकर माया वहाँ से चली जाती है। तो देखा आपने माया ने कितनी चालाकी से चोर का पता लगाया। हेलो दोस्तों, ऐसे ही अच्छी अच्छी कहानियाँ देखने और सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। थैंक यू।